तो अभी से लेके अगले 24 घंटे तक मैं ये समोसे और कचौड़ी खा के गुजारने वाला हूँ, क्योंकि मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स ने मुझे ये चैलेंज दिया है। तो सुबह उठते ही ब्रेकफास्ट में मैं ये समोसे और कचौड़ी खा लेता हूँ और अपना काम करने लग जाता हूँ, वो भी ये समोसे खाते खाते। और भाई इतने सारे समोसे खाते खाते मेरे पेट की तो बैंड बज जाती है, तो मैं थोड़ा हल्का हो लेता हूँ। और देखते ही देखते भाई लंच का टाइम हो जाता है, तो मैं खाने में ये एक समोसा और ये कचौड़ी और ऊपर से ये टोमेटो केचप, वाह क्या कॉम्बिनेशन है गाइस, खा लेता हूँ। और इतने सारे समोसे कचौड़ी खाने के बाद मुझे तो आती है बड़ी जोरों की नींद, तो मैं तो भाई घोड़े बेच के सो जाता हूँ और उठ के शाम के स्नैक्स में ये कचौड़ी और चाय खा लेता हूँ। और देखते ही देखते भाई फाइनली रात हो जाती है, तो मैं डिनर में भी एक समोसे और एक कचौड़ी खा लेता हूँ। और भाई आज का चैलेंज करके तो मुझे बहुत मजा आ गया। अब अगला चैलेंज आप लोग कमेंट कर दो।